हेलो फ्रेंड्स, आज आप हम नई वीडियो के साथ नई प्रॉब्लम के साथ। ये कैनन का प्रिंटर है LVP 2900। चलिए इसमें देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। जब हम ये स्टार्ट करते हैं, देखिए ये ऐसे साउंड कर रहा है, इनिशियलाइज नहीं हो रहा। मैंने ये फ्रेंड्स प्रिंटर खोल लिया है। इसकी ये जो मोटर है यहाँ लगी होती है, ये पूरी जाम लग रही है, ऊपर ये वर्क नहीं कर रही है, ये थोड़ी सी टाइट हो रही है। मैं इसकी मोटर चेंज करके फिर चेक करके देखता हूँ हमारा प्रिंटर रेडी होगा नहीं। ये जाम हो रही है, इसी के कारण ये देखिए टाइट हो रही है। ये दूसरी मोटर है फ्रेंड्स, तो मैं ये इंस्टॉल करके प्रिंटर चेक करूँगा। ये वाली थोड़ी सी जाम है, ये थोड़ी फ्री है। ये देखिए इजीली रिमूव हो रही है। चलो गाइस, मैं इसको इंस्टॉल करके फिर चेक करता हूँ प्रिंटर इसका। फ्रेंड्स, मैंने ये मोटर चेंज कर दी है, ये पुरानी मोटर है। और मैं इसको पैक करूँगा, कवर कोवर लगा के इसको प्रॉपर चेक करेंगे, फिर इसका प्रिंट निकाल के देखेंगे। चलिए फ्रेंड, मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया, हम इसको ऑन करके देखते हैं। ये देखिए बिल्कुल सही चल रहा है ये। इसकी अच्छी तरह से मोटर घूम रही है। मैं एक बार फिर बंद करता हूँ। प्रिंटर ये जो प्रॉपर ठीक हो गया है। ये सेम प्रॉब्लम HP के 1010, 1020 किसी में भी आ सकती है। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वाचिंग। प्लीज़ लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू।